તો સરકારી હોસ્પિટલની વધુ એક લાલિયાવાડીનો પુરાવો સામે આવ્યો છે જેમાં સુરત સિવિલ હોસ્પિટલમાં ગુજરાત ફર્સ્ટનું રિયાલિટી ચેક રિયાલિટી ચેકમાં સામે આવી ચોંકાવનારી બાબતો સિવિલ હોસ્પિટલમાં દવાઓનો પૂરતો જથ્થો ન મળતો હોવાનું પણ સામે આવ્યું છે હોસ્પિટલમાંથી તમામ દવાઓ ન મળતી હોવાના પણ આરોપ છે ગુજરાત ફર્સ્ટની ટીમે દર્દીના સગાઓ સાથે વાત કરી ગુજરાત ફર્સ્ટના કેમેરા સામે દર્દીઓએ પોતાની આપ વિતીવર્ણવી તબીબો लखी आपे ते बद्धी दवा न मरती होवानी फरियाद उठी छे बहार ने मेडिकल में ऊंचा भावे दवा खरीदवा दर्दीओ मजबूर बनिया छे सीविल में पूरती दवाओ मरती होवाना दावानो पण छे दुर्यो छे सीविल में ज सुविधा न मळे तो गरीब दर्दीओ क्यां जशे ते सवाल छे पूरी तो नहीं मिलती सर हमें थोड़ी बहुत मिल जाती इधर से और ज्यादातर बाहर से ही जो बाहर से लेनी पड़ती है वो बहुत महंगी पड़ती है बाहर एक मेडिकल शॉप है जहाँ से हमें दवाई मिलती है और वो बहुत महंगी मिलती है पर मैं यहाँ पिछले एक साल से दवाई करा रहा हूँ मेरी मम्मी है वहाँ बैठी हुई है उनका जो पैर का है ना वो दर्द बहुत ज़्यादा है तो अभी डॉक्टर ने दवाई लिख के दी है लेकिन अभी पूरी मिलेगी कि नहीं ये कोई कंफर्म नहीं है सरकार से क्या गुजारिश चाहते हैं चाहते हैं कि अगर सरकार हमें कुछ सरकारी सुविधाएं दे रही है तो उसमें ऐसा नहीं हो कि सुविधाएं को पूरा पूरा फुलफिल करना चाहिए ना ये नहीं होना चाहिए कि आधा आप इधर से ले लो आधा बाहर से ले लो तो पूरा दवाई इधर हमें ट्रीटमेंट पूरी मिलनी चाहिए तो मतलब हर बार आते हैं हमारे छोटे से लेके बड़े तक सब आते हैं और दवाई लेते तो यहां हैं तो आधे यहाँ मिलते आधी बाहर मिलती है अब क्या करेंगे बोलो हम हम सब सोचते हैं हमको सुविधा मिल रही है लेकिन सुविधा पूरी नहीं मिल रही है हमको अब पाँच दवा है तो उसमें तीन यहाँ मिलेगी दो बाहर से लेनी पड़ती है पूरी नहीं मिलती सर वो आधी दवा में तो आता हूँ डेढ़ महीने से मेरे लड़की का तबीयत खराब है डेढ़ महीने से आता हूँ आधा दवा बाहर से लेता हूँ आधा इधर से मिलता है पूरा नहीं मिलता है अभी ले रहा हूँ ना देखना आप बिल्कुल नहीं आधा है।, है।, है, है और बाहर से भी ज्यादा पैसा लगता है इधर थोड़ी सी दवा देते दे थे गुजरात फर्स्ट रियलिटी चेक मा सूरत सिविल हॉस्पिटल माँ दवा દર્દીઓને પૂરતા પ્રમાણમાં મળવી જોઈએ તે મળતી નથી જેથી સરકારે આ બાબતે ધ્યાન આપવાની ચોક્કસ થી ક્યાંક જરૂર છે કેમેરામેન અક્ષય વાડે સાથે રાકેશ બ્રહ્મભટ ગુજરાત સુરત